हेलो एवरीवन, आज मैं पॉडोली के आईलैशेस का सेट लेकर के आई हूँ आपके सामने रिव्यू करने। ये है 10 पेयर का आईलैश सेट, सबसे अफोर्डेबल प्राइस में। ये सिर्फ और सिर्फ 220 रुपीज़ का है और मैंने इसे अमेज़ोन से परचेज़ किया था। आप देख सकते हैं सब डिफरेंट डिफरेंट लैशेस आपको मिलेंगे। कुछ लाइट मिलेंगे, कुछ हैवी मिलेंगे, कुछ मीडियम मिलेंगे, पर सबकी क्वालिटी एकदम ज़बरदस्त सुपीरियर है। बिल्कुल नेचुरल लुकिंग है। सेकंड परचेज़ है इसका और पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रही हूँ, इतना नेचुरल लुकिंग है, इतनी अच्छी इसकी क्वालिटी है ना, क्या बताऊँ। तो मेरे तरफ से ये प्रोडक्ट टोटली वर्थ इट है। अगर आपको पसंद तो आप जाकर अमेज़ोन पे परचेज़ कर सकते हो। पॉडोली आईलैशेस 10 पेयर सेट या आईलैशेस सेट टाइप करिए, आपको मिल जाएगा, या लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। एंड वीडियो अगर अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।